बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। वेलकम टू आवर ऑनलाइन लेक्चर सीरीज ऑन इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस एंड सर्किट्स। दिस इज मोहम्मद उवैस, योर कोर्स इंस्ट्रक्टर। Welcome back students. In this class and in the upcoming class of this week, we shall be discussing the topic of MOSFET as an amplifier. So we have previously done the DC analysis of MOSFETs of both NMOS and PMOS, and we know how to solve circuits in triode region and also in saturation region. We know how to find out the currents, the voltages, etc. And we also know what are the conditions for a MOSFET to be in saturation region or in triode region. So in this topic we shall be doing basically small signal analysis as we did for BJTs. So we start with some models like pi model and the T model, and then we shall discuss the various configuration of MOSFET as an amplifier just as we did in BJTs. So let's begin with MOSFET as an amplifier. So students, we know the relationship for a MOSFET in saturation region. We know that in saturation region the drain current is constant theoretically, ठीक है? Practical effect हम देख चुके हैं, यहाँ पे हम theoretically या numerically जो हम analysis कर रहे होते हैं, उसके अंदर we always believe that the drain current is constant in saturation region, and that can be plotted as well. Equation आपको ऊपर given है, ID is equal to half kn dash W over L VGS minus VT whole square. So अगर आप ID VDS का curve देखें, जो हम पीछे देखते हैं, you will see that ID is independent of VDS, ठीक है जी? So on y-axis you have your ID. अब इसमें क्या हो रहा है, हमारे पास इक्वेशन में भी आप देख सकते हैं कि इट इज इंडिपेंडेंट, और अगर आप ग्राफिकली इसको आप प्लॉट करेंगे तो यू विल सी समथिंग लाइक दैट, ठीक है? सो सैचुरेशन में हमारे पास दिस करंट इज ऑलमोस्ट कांस्टेंट, इट इज इंडिपेंडेंट ऑफ VDS. सो देयरफॉर यू कैन से MOSFET इज एक्टिंग एज अ करंट सोर्स, बिकॉज करंट सोर्स प्रोवाइड्स अ कांस्टेंट करंट. But here we say that MOSFET is acting as a voltage controlled current source. What does this mean? This means that the value of this current is actually dependent on a voltage. Which voltage is this, student? Kaun sa voltage hai hamare paas? Is it VDS? No, it's not VDS, because it is independent of VDS. Then what is that voltage? That voltage is your VGS. So if you change VGS, for instance, if you increase VGS, you will see that your current is constant, but what has happened, that the current value has increased. Why? Because here the value of VGS in this blue curve is greater than the value of VGS in this curve. ठीक है जी? So that is the previous discussion जो हम पीछे अपने पुराने lectures से हमें मालूम है. ठीक है? I hope इसमें कोई आपको problem नहीं है. But if you pay attention, you will see that this dependency of ID on VGS, it is actually via a square relationship. So it is a non-linear relationship. ठीक है? So linearly आपके पास increase नहीं हो रहा. So अगर हम देखें यहाँ पे ID, हम एक volt current हमारे पास output है, और VGS हमारे पास क्या है, यहाँ पे एक input है. So whenever you have output as current and input as voltage, तो ऐसे amplification में हम कहते हैं कि actually अगर हम कहें कि एक amplification हो रही है, output पे हमें current मिल रहा है और वोल्टेज इनपुट पे हमें वोल्टेज मिल रहा है, तो बेसिकली दैट इज कॉल्ड अ ट्रांसकंडक्टेंस एम्पलीफायर. हम आगे चल के डिस्कस देखेंगे कि वी से दैट मॉस्फेट बिहेव्स एज अ ट्रांसकंडक्टेंस एम्पलीफायर जस्ट एज वी डिस्कस्ड इन बीजेटी. लेकिन यहाँ पे जो ये डिपेंडेंसी है, दिस इज नॉन लीनियर रिलेशनशिप, और हम नॉन लीनियर एम्पलीफिकेशन में इंटरेस्टेड नहीं होते, क्योंकि बिकॉज ऑफ नॉन लीनियरिटी वी हैव डिस्टॉर्शन. वी वॉन्ट अ लीनियर रिलेशनशिप, ठीक है? अ लीनियर रिलेशनशिप बिटवीन आई डी एंड वी जी एस, ठीक है? So remember, this small I and capital D means it's actually a combination of both DC and AC. Similarly, small V and capital GS means that it is, again, it has two components, a DC component and an AC component. Students, ये same वही discussion है जो पीछे हमने BJT में भी किया था, ठीक है? तो अब आप उसी के साथ relate करें, आपको काफी आसान लगेगा. तो हम क्या करते हैं, किस तरीके से हम एक linear relationship identify करते हैं for saturation region? उसके लिए हमारे पास एक टेक्निक होती है. वो क्या टेक्निक होती है कि बेसिकली हम अपने मॉसफेट को डीसी बायस करते हैं, डीसी पॉइंट, डीसी एनालिसिस करते हैं, क्यू पॉइंट निकालते हैं उसका, जैसे हमने क्यू पॉइंट बीजेटी में निकाला था उसी तरीके से यहाँ पे निकालते हैं, बाय हैविंग अ फिक्स्ड वैल्यू ऑफ वीजीएस एंड आईडी.
ठीक है, सो दैट इज योर क्यू पॉइंट ऑपरेटिंग पॉइंट। अब क्या करते हैं कि इस ऑपरेटिंग पॉइंट के ऊपर यू अप्लाई सम इनपुट सिग्नल विच इज योर वीजीएस, स्मॉल वीजीएस। नाउ दिस वीजीएस इज एक्चुअली योर एसी सिग्नल, ठीक है, दिस इज योर एसी सिग्नल, इट्स नॉट डीसी। एंड दिस इफ दिस वीजीएस इज वेरी स्मॉल देन द चेंज इन आईडी कैन बी मेड एक्चुअली प्रोपोर्शनल टू वीजीएस, नॉट प्रोपोर्शनल टू वीजीएस स्क्वायर। We will see how we do that mathematically. आगे चल के हम देखेंगे, बट यहाँ पे आप देख सकते हैं if this VGS is small, ठीक है, तो फिर आपके पास जो चेंज आई डी में आने वाला है वो भी sort of almost linear आ रहा होगा। Let's explore this further in our next slides. So students, here we are going to have a review of Q point again for MOSFET. We know about the details of finding out the Q point from BJT. So इस वजह से हम ज़्यादा detailed analysis नहीं कर रहे होंगे. So here you see a curve between ID and VDS and for different family of curves for a MOSFET. ठीक है, for different values of VGS. And what is this straight line? This straight line is actually your load line. जैसे हमने BJT में किया था, and you know how to draw the load line. And for in order to draw the load line, what you have to do? You have to find the equation of this straight line. So this is actually relationship between ID and VDS. And how can we find out relationship for ID and VDS in this example? जो आपको MOSFET यहाँ दिखाया हुआ है. So we know this is our drain voltage or the output voltage or the drain to source voltage. This is given by simply VDD minus IDRD. Okay, so VDS is equal to VDD minus IDRD, and this curve is between ID and VDS. So I have to convert this into relationship between ID and VDS. By simple manipulation, I get this equation. So ID is equal to VDD over RD minus 1 over RD into VDS. So this means actually the slope of this line is actually minus 1 over RD, exactly as we did for BJT. ठीक है स्टूडेंट्स, तो परेशान होने की जरूरत नहीं है, बिल्कुल आसान टॉपिक है। सो आप यहाँ देख सकते हैं दिस इज इक्वल टू वाई इक्वल टू एम एक्स प्लस सी। ठीक है जी, जब जिसमें एम की वैल्यू आपके पास ये है, दिस इज योर एम, अगर मैं आपको दिखा सकूं, दिस इज योर द वैल्यू ऑफ योर एम, माइनस भी इंक्लूड कर लें इसमें, दिस इज योर एक्स एंड द वैल्यू ऑफ सी इज वी डी डी और आर डी। ठीक है, एंड वट इज दिस, दिस इज योर इंटरसेप्ट। ठीक है, द वैल्यू ऑफ योर वाई इंटरसेप्ट, के वाई पे कहां टच कर रहे हैं, तो ये जो वैल्यू आपके पास यहां पे आ रही है, दिस इज नथिंग बट योर वीडीडी ओवर आरडी। तो इस तरीके से हमें दो पॉइंट्स मिल जाते हैं, पहला पॉइंट ये हो गया, दूसरा पॉइंट हमारे पास कौन सा है, इट इज वीडीडी। कैसे निकालते हैं वीडीडी, कैसे हम निकालते हैं, दिस इज द पॉइंट वेयर योर ड्रेन करंट इज जीरो। सो आप ड्रेन करंट को जब जीरो करेंगे तो यू विल फाइंड आउट दैट एट दिस पॉइंट वीडीएस इज इक्वल टू वीडीडी। ठीक है, जैसे हमने MOSFET में किया था, सो यूजिंग दिस एनालिसिस यू कैन फाइंड आउट दिस लोड लाइन, द टू कोऑर्डिनेट्स, एंड देन यू कैन सिंपली कनेक्ट दीज टू पॉइंट्स टुगेदर इन ऑर्डर टू फाइंड द लोड लाइन। और अब इसमें आपके पास क्या हो रहा है, आपके पास डिफरेंट कर्व्स हैं, डिफरेंट पॉइंट्स हैं, यू हैव पॉइंट ए, यू हैव क्यू बी एंड सी। अब देखिए यहाँ हो क्या रहा है, लोड लाइन हमने बना दी है, मैं इसको रब कर देता हूँ। ठीक है, वी नो दैट वी हैव अ लोड लाइन नाउ एंड दिस इज बिकॉज ऑफ दिस इक्वेशन। अब हमारे पास हैव अ लुक एट पॉइंट ए, व्हाट इज हैपनिंग एट पॉइंट ए, पॉइंट इज द पॉइंट वेयर वी आर एक्चुअली रेफरिंग टू कट ऑफ पोजीशन। कट ऑफ पोजीशन मीन और कट ऑफ पॉइंट मीन्स दैट योर वीजीएस हियर इज लेस देन योर वीटी, देयरफॉर नो करंट इज फ्लोइंग। ठीक है, वीजीएस इज लेस देन वीटी, वी आर ड्रॉइंग इट फॉर एन एनमॉस, देयरफॉर ड्रेन करंट इज जीरो पॉइंट ए। एंड व्हेन ड्रेन करंट इज जीरो, यू सी दैट वीडीएस इज इक्वल टू वीडीडी बिकॉज दिस ड्रॉप इज इक्वल टू जीरो। ठीक है, और ये चीज आपको यहां नजर आ रही है। ठीक है स्टूडेंट्स, एंड जैसे जैसे आप वीजीएस को बढ़ाते जाते हैं आपके पास क्या होता है, योर ड्रेन करंट स्टार्ट्स टू इंक्रीज एंड द वैल्यू ऑफ वीडीएस स्टार्ट्स टू डिक्रीज। सो यू कैन सी एज द वैल्यू ऑफ वीडीएस इज, एज द वैल्यू ऑफ ड्रेन करंट इंक्रीजेस, वी मूव इन दिस डायरेक्शन। ठीक है, अगर हम वीडीएस की बात करें, इन टर्म्स ऑफ वीडीएस, सो हमारे पास हम इस पॉइंट के ऊपर थे, अब हम मिसाल के तौर पर पॉइंट क्यू के ऊपर आ चुके हैं। सो पॉइंट क्यू मे बी अ गुड पॉइंट बिकॉज हम यहाँ पे एक सैचुरेशन रीजन के अंदर हैं, और यहाँ पे जो आपके पास पॉइंट क्यू है, दिस इज बिटवीन द टू एक्सट्रीम्स। सो रिलेटिवली आपके पास जो सिग्नल स्विंग होने जा रहा है, दैट विल एक्चुअली अलाउ बोथ पॉजिटिव सिग्नल एंड नेगेटिव सिग्नल टू हैव अ कंप्लीट स्विंग। ठीक है, यानी पॉजिटिव वेव फॉर्म भी आ रही होगी आपके पास और नेगेटिव फॉर्म भी, वेव फॉर्म भी आपके पास आ रही होगी। पॉइंट बी हमारे पास कौन सा पॉइंट है स्टूडेंट, दिस इज माय पिंच ऑफ पॉइंट, जहां पे हम वी आर एट द बाउंड्री ऑफ सैचुरेशन एंड ट्रायोड रीजन, और पॉइंट सी इज एक्चुअली रेफरिंग टू माय ट्रायोड रीजन। सो हम जब इसे एम्पलीफाई के तौर पे करने जा रहे हैं, तो वी विल बी ऑपरेटिंग एट दिस क्यू पॉइंट क्यू,
और आगे चल के मजीद इसको थोड़ा सा डिस्कस करते हैं। अब नाउ हैव अ लुक एट दिस दीज टू क्यू पॉइंट्स। अगेन ये डिस्कशन हमने बीजेटी में भी किया था। व्हाट डू यू थिंक स्टूडेंट्स, विच ऑफ द फॉलोइंग क्यू पॉइंट्स आर मोर स्टेबल, ठीक है, और विच वन आउट ऑफ दीज टू आर यू गोइंग टू चूज। So the answer will be that both of these are unstable, because if you have a look at this Q point, this is pretty close to VDD, which means कि आपके पास जो positive signal swing है वो आपके पास ना होने के बराबर मिल रहा होगा, ठीक है। This is pretty close to the positive supply, whereas this is pretty close to the triode region. Therefore, for Q2 we shall not be able to have complete signal swing for the negative waveform. Here the problem is for positive waveform, here it is for the negative waveform. So what we can do is we can change the value of, for instance, this RD, because this equation ka jo slope hai isko hum change kar sakte hain by changing the value of RD if that is possible. Theek hai, so ideally agar hum kahenge ki acha hamare paas kaun sa point hoga if we want to operate, then this will be for instance this point. Theek hai, so this is again the same discussion which we have been doing for BGTs as well. Let's move on. Okay students, here the transfer characteristic curve for this circuit has been shown. So it is a curve between VDS and VGS. Okay, VGS is your input here and VDS is your output. So transfer characteristic is between output voltage and the input voltage. And you will see that as you can see that here you have two extremes. Yahan pe aap dekhte hain to aapko maximum voltage mil raha hai aur is region mein aapko sort of minimum ya zero voltage ke kareeb mil raha hai. So these are two extreme points. और इन दो एक्सट्रीम पॉइंट्स हैं जो ट्रांसफर करेक्टरिस्टिक कर्व, ये वो पॉइंट्स हैं जो एक्चुअली हमें, जहां हम मॉस्फेट को यूज करते हैं एज अ स्विच, क्योंकि स्विच के हमारे पास दो मोड्स होने हैं, ठीक है, ऑन होने हैं और ऑफ होने हैं, हाई और लो। सो ये आपको कहाँ मिल रहे हैं, आपको एक यहाँ पे मैक्सिमम मिल रहे हैं और यहाँ पे मिनिमम मिल रहा है, और इनके बीच में दरमियान में जो रीजन है, दिस रीजन बिटवीन ए टू बी, दिस इज द रीजन वेयर एक्चुअली मॉस्फेट इज यूज एज एन एम्पलीफायर, एंड दिस रीजन इज कॉल्ड द सेचुरेशन रीजन और समटाइम्स ऑल्सो द एक्टिव रीजन, ठीक है। सो यहाँ पे मॉस्फेट को यूज करेंगे एज एन एम्पलीफायर। अच्छा, बाय द वे ये रिलेशनशिप कैसे बन रहा है, कर्व किस तरीके से मिल रहा है, इसको आप यहाँ से भी देख सकते हैं। सो फॉर इंस्टेंस यू सी के इनिशियली व्हेन वीजीएस इज लेस देन वीटी, फॉर इंस्टेंस, ठीक है, एंड व्हेन वीजीएस इज जीरो, ठीक है, और इट इज लेस देन वीटी, यहाँ पे देखें इस रीजन के अंदर आपके पास क्या हो रहा है, this MOSFET will not conduct. Why? Because channel has not been conducted and the value of ID is zero. And if the value of ID is zero, have a look in this equation. You see that this component is zero. So therefore, VDS is equal to VDD initially, and that's the region which I'm talking about. ठीक है? अब इसके बाद क्या हो रहा है आपके पास? आहिस्ता आहिस्ता जब आप VGS को बढ़ा रहे हैं, as you increase VGS, ठीक है, VGS को आप बढ़ा रहे हैं, अब यहाँ पे आ रहे हैं, for instance, यहाँ पे आप VGS को बढ़ा रहे हैं, अब क्या हो रहा है आपके पास? आहिस्ता आहिस्ता इस ड्रेन करंट की जो वैल्यू है, दिस ड्रेन करंट इज इंक्रीजिंग नाउ, ठीक है, ये दिस एरो इज रिप्रेजेंटिंग द मैग्नीट्यूड नॉट द डायरेक्शन, ठीक है, तभी मैं डबल बना रहा हूँ। सो द वैल्यू ऑफ ड्रेन करंट स्टार्ट्स टू इंक्रीज, एंड व्हेन द वैल्यू ऑफ आईडी इंक्रीजेस, द वैल्यू ऑफ वीडीएस स्टार्ट्स डिक्रीजिंग। सो देयरफॉर यू कैन सी अ डिप इन वीडीएस, एंड आफ्टर सम पॉइंट यू आर एक्चुअली इन टू द रीजन वेयर यू हैव मूव्ड इन टू द ट्रायोड रीजन, ठीक है, तो अब आप ट्रायोड रीजन के अंदर आ चुके हैं इस पॉइंट के ऊपर। सो ट्रायोड रीजन में आने के बाद मजीद आप वीजीएस को बढ़ाते जाएं तो एक पॉइंट आएगा जब आपके पास योर वीडीएस विल बी वेरी लो, ठीक है, वीडीएस विल बी वेरी लो, एंड दैट पॉइंट इज एक्चुअली रेफरिंग टू मॉस्फेट बीइंग यूज्ड एज अ रेजिस्टर। तो आपके पास ये दो रीजन होते हैं जिसमें आप इसे यूज करते हैं एज अ स्विच, और ये वो रीजन है हमारे पास बीच में सेचुरेशन रीजन जहां हम इसे यूज करते हैं एज एन एम्पलीफायर। So what happens that we have this transfer characteristic curve जो हमने पीछे देखा था, इसमें हम somewhere in the mid of this region AB we find some linear region, ठीक है, अगर आप इन दो points के दरमियान देखें जिनको अगर मैं highlight करके आपको दिखा सकूं, have a look in between this region, जहां जहां मैं इसे येलो से हाईलाइट कर रहा हूँ, सो इन दो रीजन के दरमियान अगर आप देखें तो दिस लाइन इज लाइक अ स्ट्रेट लाइन, ठीक है, it's a pretty स्ट्रेट लाइन एंड एक्टिंग एज ए लीनियर रीजन। तो इस रीजन के अंदर अगर हम ऑपरेट करें तो हम एक लीनियर रिलेशनशिप निकाल सकते हैं बिटवीन आईडी एंड वीजीएस। देखते हैं किस तरीके से। व्हाट वी डू इज वी अप्लाई अ वेरी स्मॉल वीजीएस इन दिस रीजन। आप देख सकते हैं कि मेरे पास जो रीजन है बहुत स्मॉल है, इन दो पॉइंट्स के दरमियान ही मैं वीजीएस अप्लाई कर सकता हूँ। आई अप्लाई स्मॉल वीजीएस एंड कॉरेस्पॉन्डिंगली व्हाट हैपेंस कि आई गेट सम गेन एट आउटपुट, ठीक है। हेयर वी आर गेटिंग आउटपुट वोल्टेज एज वीडीएस। वाई? बिकॉज we have actually converted the transconductance amplifier into a
वोल्टेज एम्पलीफायर बाय इंसर्टिंग द ड्रेन रेजिस्टेंस. ठीक है, क्योंकि मेरे पास दिस VDS इज गिवन बाय, अगर मैं ओवरऑल VDS लिखूं, दिस इज गिवन बाय VDD माइनस IDRD. ठीक है, सो मैंने जब एक ड्रेन रेजिस्टेंस अप्लाई की है, सर्किट में यूज किया, तो अब मैं आई एम एबल टू गेट एन आउटपुट वोल्टेज एज वेल. सो दिस इज हाउ यू एक्चुअली कन्वर्ट योर ट्रांस कंडक्टेंस एम्पलीफायर इनटू अ वोल्टेज एम्पलीफायर. द पॉइंट हियर इज दैट यू हैव टू अप्लाई दिस VGS, बट यू हैव टू मेक श्योर दैट दिस VGS इज वेरी स्मॉल, इट शुड नॉट एक्सीड अ सर्टेन थ्रेशोल्ड. वो क्या थ्रेशोल्ड है उसको हम अभी डिराइव करते हैं. Okay, now it's time to start our discussion on small signal operation. Here in this figure, we have both DC component and AC component applied at the gate. Okay, so VGS is a DC component and the other is a small signal voltage which we have applied. Correspondingly, we will get some output voltage which shall also have both components. If you only talk about DC component of ID, then this is the only DC component. Okay, remember capital I and capital D in subscript means only DC. Pure DC. So this is the relationship which we know from our previous discussion. Same is for VDS. ठीक है जी? अच्छा, लेकिन अगर मैं overall signal लिखना चाहूँ, which contains both AC and DC, then it will be given by this relationship. So here you see this is your DC component, ठीक है? And this is your AC component. This is your AC component. अच्छा जी. तो जब आप ये VGS अप्लाई करेंगे, तो अब जो आपके पास करंट की इक्वेशन है उसके अंदर मैं स्मॉल VGS की जगह क्या रखूंगा, स्मॉल V एंड कैपिटल GS, जो कि रिप्रेजेंट करेगा, एक्चुअली मैं इस टर्म की बात कर रहा हूं, दैट एक्चुअली रिप्रेजेंट्स बोथ DC एंड AC. सो ये आपके पास इक्वेशन बन जाएगी. एंड अगर आप इसको ओपन करें, इस इक्वेशन को ओपन करेंगे, तो ये इक्वेशन आपके पास कुछ इस तरीके से बन जाएगी. ठीक है, एंड इन दिस इक्वेशन इफ यू पे अटेंशन यू सी थ्री टर्म्स. ठीक है, एक टर्म आपके पास ये टर्म आ रही है, दूसरी टर्म आपके पास ये आ रही है, और तीसरी टर्म ये आ रही है. अगर आप पहली टर्म पे गौर की करें, तो यू विल सी दैट दिस इज द डीसी कंपोनेंट. ठीक है, तो हम इसको बिल्कुल अलग कर सकते हैं. हैव अ लुक, दिस इज एग्जैक्टली दिस इक्वेशन. सो वी हैव ऑलरेडी सेपरेटेड द डीसी कंपोनेंट. अब एसी कंपोनेंट में मेरे पास कौन सी टर्म्स रह जाती है? एसी कंपोनेंट में मेरे पास ये दो टर्म्स रह जाती है. ठीक है, और इन दो टर्म्स में हमारे पास एक टर्म, दिस इज लीनियर रिलेशनशिप विद आईडी, व्हाइल दिस हैज अ रिलेशनशिप व्हिच इज नॉन लीनियर, क्योंकि स्क्वायर टर्म आ रही है. अब हम इस, ये जो हमारे पास स्क्वायर वाली टर्म है, दिस एक्चुअली रेफर्स टू सम नॉइज इन अवर सिग्नल. ठीक है, हम इसको डिस्टर्बेंस, इसको हम ओवरकम करना चाहते हैं. वी वॉन्ट टू मेक श्योर कि इसकी जो कंट्रीब्यूशन है, इट इज एज स्मॉल एज पॉसिबल. एंड हाउ इज दिस पॉसिबल? कि अगर आपके पास ये टर्म, बेसिकली हम ये कह रहे हैं कि VGS इज वेरी स्मॉल. ठीक है, हाउ इज दिस पॉसिबल? या इसकी कंडीशन क्या है, मिनिमम कंडीशन, वो आइडेंटिफाई करने के लिए वी से कि ये जो मेरे पास टर्म है, ये वाली टर्म, दिस शुड बी स्मॉलर, इट शुड बी प्रीटी स्मॉलर देन my other term. ठीक है, other term कौन सी है मेरे पास? This term. So if I use this relationship, I shall be able to get the relationship for my VGS. ठीक है, इस equation को अगर आप simplify करेंगे, you will get this relationship. ठीक है, kn and kn cancel out each other and VGS square or ये VGS cancel out. So this is the condition. So this means VGS should be less than 2 times VGS minus VT. ठीक है जी. ओके, हम इसको इस इक्वेशन को हम इस तरीके से भी लिख सकते हैं. सो नाउ वी नो दैट दिस इज अवर लिमिट एंड आइडियली वी वांट दिस VGS टू बी एज स्मॉल एज पॉसिबल देन दिस टर्म टू वी ओवरड्राइव. ठीक है, चलें लेट्स कंटिन्यू आवर डिस्कशन ऑन नेक्स्ट स्लाइड. तो स्टूडेंट्स, ये वो कंडीशन है जो हमने पिछली स्लाइड में ड्राइव की थी. ठीक है, VGS शुड बी लेस देन 2 वी ओवरड्राइव. एंड नाउ दिस इज द इक्वेशन फॉर ड्रेन करंट. सो इट हैज अ डीसी कंपोनेंट एंड अ एसी कंपोनेंट. डीसी कंपोनेंट हम अलग कर चुके हैं, और एसी कंपोनेंट में अब जो मेरे पास टर्म बची है, वो सिर्फ ये टर्म बची है, क्योंकि दूसरी कंडीशन को इफ वी इंश्योर दिस कंडीशन, तो देन स्क्वायर टर्म, द टर्म विच कंटेन VGS स्क्वायर इज मिनिमल. ठीक है, उसकी कंट्रीब्यूशन नहीं है, दैट कैन बी सिंपली इग्नोर्ड. नाउ यू सी द रिलेशनशिप आईडी एंड VGS इज अ लीनियर रिलेशनशिप. ठीक है, एंड दिस रिलेशनशिप कैन बी गिवन बाय दिस टर्म आईडी और VGS, विच इज अ कॉमन रिलेशनशिप, जो हमने BJT में पढ़ा था रिलेशनशिप बिटवीन, वहां पे क्या था, कलेक्टर करंट था. ठीक है, यहाँ पे हमारे पास ड्रेन करंट है. सो GM इज डिफाइंड एज ID ओवर VGS एंड इक्वल टू KN VGS माइनस VT. एंड दिस इज द टर्म विच इज कॉल्ड द ट्रांस कंडक्टेंस.
ओके इसको इस इक्वेशन को हम इस टर्म में भी लिख सकते हैं. सो जी एम इज के एन इंटू वी ओवर ड्राइव. ये रिलेशनशिप स्टूडेंट आपको पता होने चाहिए जो हमने आगे भी इस्तेमाल करने हैं. एंड यू नो दैट के एन इज गिवन बाय द फॉलोइंग टू रिलेशनशिप्स. सो जैसे हमने कहा पिछली स्लाइड में कि जी एम इज द पैरामीटर दैट रिलेट्स आई डी एंड वीजीएस इन मॉसफेट. ठीक है, ये आपके पास कंडीशन है. ठीक है, ये आपके पास कर्व है और इसमें क्या है कि यू आर अप्लाइंग सम स्मॉल वीजीएस एंड एट द आउटपुट यू आर गेटिंग सम ड्रेन करंट. ठीक है, रिमेंबर आउटपुट आउटपुट पे आपके पास ड्रेन करंट आ रहा है. एंड हाउ टू कन्वर्ट दिस ड्रेन करंट इनटू अ वोल्टेज बाय सिंपली कनेक्टिंग दिस रेजिस्टेंस आरडी. ठीक है, उसके बाद यू विल स्टार्ट गेटिंग एन आउटपुट वोल्टेज. सो दिस इज हाउ वी शैल बी कन्वर्टिंग दिस ट्रांस कंडक्टेंस एम्पलीफायर इनटू अ वोल्टेज एम्पलीफायर. ओके स्टूडेंट्स, सो लेट्स एक्सप्लोर सम रिलेशंस फॉर जीएम. ठीक है, ये रिलेशनशिप हमें मालूम है, जीएम इज आईडी और वीजीएस एंड दिस इज गिवन बाय दिस इक्वेशन. ये कौन सी इक्वेशन है स्टूडेंट्स? दिस इज जीएम इज इक्वल टू के एन इंटू वी ओवर ड्राइव जो हमने पीछे ड्राइव की थी. ठीक है, एंड दिस इज द वैल्यू ऑफ के एन म्यू एन सी नॉट एक्स डब्ल्यू ओवर एल. ठीक है, अच्छा जी, इसके अलावा इसके हम बकिया रिलेशनशिप भी निकाल सकते हैं, लेकिन इस रिलेशन को देख कर आप बता सकते हैं कि इफ द वैल्यू ऑफ एल इज लेस. ठीक है, आपके पास लेंथ कम है फॉर इंस्टेंस डिवाइस की तो द वैल्यू ऑफ जीएम इज गोइंग टू बी हायर. ओके, एक और रिलेशनशिप हम जीएम के लिख सकते हैं दैट इज गिवन बाय दिस रिलेशनशिप. सो द फर्स्ट पॉइंट इज यू हैव टू फाइंड आउट कि ये रिलेशनशिप आपके पास कहां से आया है. आई एम गोइंग टू आस्क यू इन आवर इंटरेक्टिव सेशन. ठीक है, एंड इफ यू आर नॉट एबल टू फाइंड इट फिर मैं आपको इंशाल्लाह ये बताऊंगा कि ये रिलेशनशिप हमारे पास किस तरीके से आया है. इट्स वेरी इजी. The important point here is that from this relationship you see that GM is directly proportional to under root of ID. What is ID? ID is your drain current, also called the bias current. So GM is directly proportional to under root of your bias current. अच्छा जी, अब इसका क्या मतलब है? देखिए, अगर आप इसे MOSFET BJT के साथ compare करें तो BJT में क्या होता था, GM was directly proportional to your current. ठीक है, सो इन BJTs GM was directly proportional to IC. Here GM is directly proportional to under root of the bias current. यहां पे क्या था हमारे पास, IC was our bias current. So यहां पे क्या होता है कि हमारे पास जो BJTs में GM की वैल्यू होती है वो ज्यादा होती है और ये आपको यहां नजर आ रहा है. सो अगर फॉर इंस्टेंस मेरे पास IC में चेंज आया है तो कॉरेस्पॉन्डिंगली वैसी चेंज आपके पास GM में आएगा. लेकिन इन MOSFETs GM में जो आपके पास चेंज आने जा रहा है दैट इज गोइंग टू बी चेंज बाय द अंडर रूट ऑफ द बायस करंट, नॉट बाय द डायरेक्ट रिलेशनशिप. तो इससे आपको क्या पता चलता है? इससे आपको ये पता चलता है कि आपके पास BJTs के लिए जो GM की वैल्यू होती है वो ज्यादा होती है एज कंपेयर टू योर MOSFET केस. ठीक है जी, तो यही पॉइंट आपको यहाँ पे बताया गए हैं जो आप यहाँ देख सकते हैं. ठीक है, सो इन BJT GM इज प्रोपोर्शनल टू DC करंट एंड इंडिपेंडेंट ऑफ डिवाइस साइज एंड ज्योमेट्री. यहाँ पे आपके पास एक और फैक्टर है कि GM इज ऑल्सो डिपेंडेंट ऑन योर डिवाइस ज्योमेट्री, यानी कि W और L के ऊपर भी डिपेंड कर रहे हैं. देयरफॉर BJT में जो आपके पास GM की वैल्यू होती है वो ज्यादा होती है फॉर अ गिवन DC बायस करंट. Finally, the last relationship which we are going to use most of the times is this relationship. GM is directly proportional to, is equal to 2ID divided by V over drive. ठीक है, ये relationship basically आपके पास कहाँ से आएगा? It is from this relationship. ठीक है, आप इसी relationship से इस relationship को निकाल सकते हैं. ठीक है, again you have to find this out कि किस तरीके से आया. We will discuss it in our interactive session. चलिए जी, let's have a look at our models. This is my small signal model for an NMOS. ठीक है, और अगर आप T model की बात करेंगे तो T model is shown here. और आप देख सकते हैं कि these are pretty similar to जैसे हमने BJT में देखा था. Have a look at the pi model. Pi model में देखिए आपको यहाँ पे VGS is open circuited. वहां पे resistances होती थी R pi. यहाँ पे कोई resistance नहीं है. क्यों? क्योंकि हमारे पास gate is insulated. So there is no resistance connected between here, between these two points. ठीक है, एंड व्हाट इज दिस करंट सोर्स? दिस इज योर आईडी इज इक्वल टू जीएम वीजीएस जो रिलेशनशिप हमने पीछे देखा था. ठीक है, एंड रिमेंबर वी आर ओनली टॉकिंग अबाउट स्मॉल सिग्नल एनालिसिस व्हिच मींस कि आप सिर्फ एसी टर्म्स की बात कर रहे हैं तो डीसी की हम कोई बात नहीं कर रहे हैं. व्हाट इज दिस आर नॉट? आर नॉट जैसे बीजेटी में था बिल्कुल यहां पर भी है. दिस इज एक्चुअली रिप्रेजेंटिंग द चैनल लेंथ मॉड्यूलेशन इफेक्ट, या आप अर्ली रेजिस्टेंस भी कह सकते हैं. एंड इट इज गिवन बाय आर नॉट इज इक्वल टू वी ए डिवाइडेड बाय ID. वहां पे क्या होता था? VA divided by IC. यहाँ पे it is VA divided by ID.
ठीक है, तो ये दो जो मॉडल्स हमने देखे हैं बेसिकली जिन पर मैं टिक लगा रहा हूँ, इनको हम मोस्ट कॉमनली यूज कर रहे होंगे। ऑब्वियसली अगर हमारे पास कहा गया है कि चैनल लेंथ मॉड्यूलेशन इफेक्ट इग्नोर कर रहे हैं तो फिर हम आर नॉट को स्किप कर सकते हैं। दिस इज अ वेरी बेसिक डिस्कशन जो हमने बीजेटी में भी किया था कि हमने करना है क्या है कि अब हमने स्मॉल सिग्नल एनालिसिस स्टार्ट करनी है तो हमें सिर्फ एसी सिग्नल को रखना है, डीसी वोल्टेज सोर्सेज, डीसी करंट सोर्सेज, इन सबको हमें रिमूव करना है। किस तरीके से करते हैं हम कि जो ट्रांजिस्टर है पहले तो हम उस ट्रांजिस्टर को रिप्लेस कर देते हैं बाय इट्स मॉडल, और बाकी जो वोल्टेज सोर्सेज और करंट सोर्सेज हैं डीसी उनको क्या करते हैं हम, ठीक है, उनके लिए हम क्या करते हैं कि जो डीसी वोल्टेज सोर्सेज है उनको हम शॉर्ट सर्किट कर देते हैं और जो हमारे पास डीसी करंट सोर्सेज है उनको हम ओपन सर्किट कर देते हैं, ठीक है। सो ये चीजें आपको ऑलरेडी पता है। नाउ अब हमारे पास एक कॉन्फ़िगरेशन है विच इज कॉल्ड द कॉमन सोर्स एम्पलीफायर कॉन्फ़िगरेशन। ये बिल्कुल उसी तरीके से जैसे हमने कॉमन एमिटर को देखा था। तो अगर आपको कॉमन एमिटर समझ में आ गया तो समझिए आपको कॉमन सोर्स भी समझ में आ गया है। वो लोग अगेन यहाँ पे यू हैव टू कपलिंग कैपेसिटर CC1 एंड CC2 एंड दिस CS इज योर बाईपास कैपेसिटर। बाईपास कैपेसिटर क्या करने जा रहे हैं कि आपके पास जो ग्राउंड है यहाँ पे जीरो, ये आपके पास यहाँ अपेयर हो जाएगा फॉर एसी ओनली। सो फॉर एसी सिग्नल ये आपके पास क्या हो जाएंगे, शॉर्ट सर्किट हो जाएंगे, ठीक है, एंड फॉर डीसी सर्किट ये आपके पास ओपन सर्किट हो जाएंगे। सो अगर आप इसका डीसी इक्विवेलेंट देखेंगे दिस विल बी योर डीसी इक्विवेलेंट सर्किट, ठीक है, और इसको हम कई बार पीछे सॉल्व करते हैं आए हुए इस टाइप की सर्किट को, ठीक है। यहाँ पे आपके पास एक वोल्टेज डिवाइडर लग रहा है। सो दिस इज कॉल्ड द कॉमन सोर्स एम्पलीफायर कॉन्फ़िगरेशन। व्हाई इज कॉल्ड कॉमन सोर्स, बिकॉज सोर्स के ऊपर आपके पास सिग्नल ग्राउंड आ रहा होता है, इनपुट अप्लाई कर रहे होते हैं हम गेट के ऊपर और आउटपुट हम ले रहे होते हैं कहां पर, ड्रेन साइड के ऊपर। सो दिस सिग्नल दिस सोर्स इज कॉमन बिटवीन अवर इनपुट एंड आउटपुट, दैट इज व्हाई इट इज कॉल्ड द कॉमन सोर्स एम्पलीफायर। बेसिकली इट इज यूज्ड फॉर प्रोवाइडिंग द बल्क ऑफ द गेन इन योर एम्पलीफायर सर्किट्स, जैसे कि आपके पास कॉमन एमिटर एम्पलीफायर था, ठीक है। सो लेट्स बिगिन विद आवर एनालिसिस ऑफ कॉमन सोर्स एम्पलीफायर, जैसे हमने कॉमन एमिटर को किया था। सो इन ऑर्डर टू फाइंड आउट द टर्मिनल कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ अ कॉमन सोर्स एम्पलीफायर व्हाट वी हैव टू डू, वी हैव टू फाइंड आउट फर्स्ट द स्मॉल सिग्नल मॉडल, वी हैव टू आइडेंटिफाई द स्मॉल सिग्नल मॉडल ऑफ दिस सर्किट। उसके लिए हमें क्या करना है, बेसिकली वी हैव टू रिप्लेस दिस एनमॉस बाय इट्स पाई मॉडल, ठीक है। कॉमन सोर्स में हम पाई मॉडल ही यूज कर रहे होंगे because of the ease that it offers for this given circuit, ठीक है। और हमें कौन कौन से parameters identify करने हैं, we have to find out the input resistance, the voltage gain and the output resistance. इसके अलावा हमें क्या करना होगा, ये जो VDD है this will be grounded because this is a DC source, तो zero हो जाएगा, capacitors will be short circuited, ठीक है, all the capacitors, coupling capacitors and the bypass capacitor, and when bypass capacitor शॉर्ट सर्किटेड व्हाट हैपेंस कि ये जो ग्राउंड है आपके पास वो यहाँ पे आपके पास सोर्स के ऊपर अपेयर हो जाता है, ठीक है। एंड ये जो दो रेजिस्टर्स हैं आपके पास RG1 एंड RG2 दे विल अपेयर इन पैरेलल विद ईच अदर, व्हाई, बिकॉज़ VDD हैज बीन ग्राउंडेड, सो RG1 इज आल्सो कनेक्टेड बिटवीन द गेट एंड द ग्राउंड टर्मिनल। सो वंस यू नो दिस देन ड्रॉइंग द स्मॉल सिग्नल मॉडल इज प्रीटी इजी, एज यू कैन सी हियर, हैव अ लुक, दिस इज योर इनपुट V इनपुट, ठीक है, and this is your V signal. V signal is the applied signal that you want to amplify, and VI is the signal that is actually received at the input of your amplifier. Okay, so RG1 and RG2 are in parallel with each other, and at the output you have the drain resistance and RL in parallel with each other because CC2 has been short circuited. ठीक है जी, अब बाकी जो parameters identify करने हैं, let's do that in our next slide. So from this equivalent circuit or equivalent model of MOSFET circuit, common source amplifier, we have to find out the parameters, various parameters like input resistance. Input resistance, can you find out the input resistance? It is very easy. You see there are two resistances, RG1 and RG2. So therefore the input resistance is nothing but RG1 parallel with RG2. ठीक है, गेट करंट इज जीरो, वी ऑलरेडी नो, एंड द इनपुट रेजिस्टेंस इज RG1 पैरेलल टू RG2. सो अब मेरे पास यहाँ पे क्या है, I have this signal which I have applied, whereas this is the input which is appearing at the input of my amplifier. इसको हमने VI कहा है. So can I find out the relationship between VI and V signal? Yes, by using voltage divider. कैसे? पहले ये दो जो parallel में resistances हैं, इनको solve करेंगे और उसको R signal के साथ series में कर देंगे. Exactly same replica which what we did in common emitter amplifier. ठीक है, वहाँ पे R pi का component आ रहा था, यहाँ पे R pi नहीं है. Okay, so then VI will be nothing but R in divided by
आर इन प्लस आर सिग्नल इंटू वी सिग्नल, ये रिलेशनशिप आ जाएगा। और आप चाहें तो आर इन की वैल्यू इस इक्वेशन में पुट कर सकते हैं, ठीक है। ओके, व्हाट अबाउट आउटपुट और वोल्टेज? अगर हम आउटपुट वोल्टेज निकालना चाहें तो एक तो ये देखिए कि ये तीनों जो रेजिस्टर्स हैं वो पैरेलल में लगे हुए हैं, ठीक है। सो आउटपुट वोल्टेज इज द सेम। सो इफ आई समहाउ फाइंड आउट द इक्विवेलेंट सर्किट, ठीक है, इक्विवेलेंट वोल्टेज, सॉरी इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस क्या होगी, दैट इज गोइंग टू बी आर नॉट पैरेलल विद आर डी पैरेलल विद आर एल। तो मेरे पास ये सर्किट क्या हो जाएगा, दिस विल बी जस्ट अ करंट सोर्स, ठीक है, एक करंट सोर्स आ जाएगी हमारे पास और साथ में एक रेजिस्टर आ जाएगा, ठीक है, जिसको हम आर इक्विवेलेंट कह सकते हैं। सो दिस इज योर आर इक्विवेलेंट, ठीक है जी, डायरेक्शन इज दिस। अब आपके पास क्या हो रहा है कि वोल्टेज, यू हैव टू फाइंड आउट वोल्टेज, दिस इज योर वी नॉट एंड वी नॉट विल बी द करंट विच इज फ्लोइंग इन टू दिस रेजिस्टर मल्टीप्लाइड विद द इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस। वी डू नॉट नो द वैल्यू ऑफ दिस करंट बट वी नो द वैल्यू ऑफ दिस करंट, दिस इज जी एम वी जी एस। इफ दिस इज वी जी एस देन बाय If this is GM VGS, then by KCL, this is going to be minus GM into VGS. So then, aap equation mein put karein, you will see that V0 is equal to minus GM VGS into this relationship. So this is the same relationship jaise humne BJT ke liye kiya tha. Lastly, hamari paas output resistance hai. And in output resistance, what we have to consider? We do not consider the load resistance because load is varying. This is not part of your amplifier. So it is just RD parallel with R0. So your output resistance will be R0 parallel with RD. ठीक है students, I hope ये आपको बड़ी आसानी से समझ में आ गया होगा अगर आपने common emitter को समझा हुआ है। अगर नहीं तो kindly पहले common emitter को भी देख लें। So यहाँ पे ये relationship हम identify कर चुके हैं। Remember in this circuit VGS is equal to VI. ठीक है, VGS और VI की वैल्यू सेम है बिकॉज दोनों पैरेलल में अपेयर हो रहे हैं। सो व्हाट वी आर गोना डू इज कि हम यहाँ पे VGS की जगह पे VI पुट कर देंगे, ठीक है, VGS इज इक्वल टू VI एंड AV, व्हाट इज AV? AV इज नथिंग बट V0 डिवाइडेड बाय VI। सो अब आपको ये चीज समझ में आ रही होगी कि AV की इक्वेशन हमारे पास किस तरीके से आ रही है, ठीक है। सो ये इस VI को अगर आप यहाँ पे ले आए, फॉर इंस्टेंस उठाकर यहाँ पे ले आए, तो आपके पास ये रिलेशनशिप यही बन जाएगा जो आपको यहाँ नजर आ रहा है, ठीक है। सो दिस इज द रिलेशनशिप फॉर AV। एंड ओपन सर्किट वोल्टेज मींस कि आपने क्या करना है कि RL को रिमूव कर देना है। RL को रिमूव करने का मतलब ये कि RL, वैल्यू ऑफ RL इज इंफिनिटी, देन यू विल गेट दिस वैल्यू ऑफ ओपन सर्किट वोल्टेज गेन AV0। द अदर पैरामीटर्स कैन ऑल्सो भी फाउंड आउट। GV के आपके पास ओवरऑल वोल्टेज गेन, GV के लिए आपने क्या करना है कि आपको इस, आपको ये रिलेशन पुट करना है, वट इज द रिलेशनशिप बिटवीन VI एंड V सिग्नल, ठीक है। ये रिलेशनशिप हमने इस इक्वेशन के अंदर प्लेस कर देना है। किस इक्वेशन के अंदर स्टूडेंट्स? आप इस इक्वेशन की बात कर लें, दोनों एक ही इक्वेशन है, यहाँ पे पुट कर दें, ठीक है। सो VGS इज इक्वल टू VI एंड VI इज इक्वल टू, यहाँ पे जो रिलेशनशिप है उसको प्लेस कर दें। व्हेन यू डू सो यू विल गेट दिस रिलेशनशिप। सो GV इज इक्वल टू आर इन अपॉन आर इन प्लस आर सिग्नल इंटू AV, ठीक है। And you, when you put in the values, this is your overall voltage gain. Exactly, बिल्कुल सेम उसी तरीके से जैसे हमने एक कॉमन एमिटर के निकाला, इनफैक्ट वैल्यूज भी सेम उसी तरीके से आ रही हैं, ठीक है। वहां पे हमारे पास क्या थी, वहां पे हमारे पास RC था, यहाँ पे हमारे पास RD है, बाकी एक्सप्रेशन एग्जैक्टली सेम है। व्हाट इज दिस RG? दिस RG इज योर RG1 प्लस RG2, जिसको आप R इनपुट भी कह रहे हैं, ठीक है। सो आई होप ये भी आपको क्रिस्टल क्लियर होगा, ठीक है। शुड यू हैव क्यूरीज, प्लीज लेट मी नो वाया योर ईमेल। सो दिस इज द समरी फॉर कॉमन सोर्स एम्पलीफायर। It offers very high input resistance, ठीक है, R pi नहीं है, so you have RG1, RG2, RG1 parallel with RG2. In fact, अगर आप RG1, RG2 को नहीं लगाते हैं, तो input resistance आपकी infinite हो जाती है. So it offers a very high input resistance and offers a very good voltage gain as well. The only problem is that it offers a higher output resistance, which is overcome by actually using a buffer amplifier, which we shall discuss in our next class. Okay, so that's it for today, students. I hope ye lecture aapko samajh mein aaya hoga. Inshallah, I see you in our next online lecture. Till then, it's Mohammad who is signing off. Take care of yourself. Allah Hafiz.